वाल अपना नया डल जाएगा। और ये वाल एलसील दिख रहा है, ये 6 पीस लगता है, 6 पीस अपन वाल का एलसील अपन नया डालेंगे। पूरा गाइड नया लग जाएगा। टैपिट सिम डालेंगे इसमें, सेटिंग जितना जो भी सेटिंग लगे अपना हेड का ये वाल नया रिप्लेस करेंगे। ये कंडीशन है। वाल का प्रॉपर काम करेंगे, सेटिंग वेटिंग हो जाएगा, वाल टाइपिट विपिट सब हो जाएगा और अपना सही हो जाएगा। ये देखिए बिना सिम के चलने से पूरा ये केम खराब हो गया है। खैर लग जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, गड्ढा आ गया है इसमें, सब सही हो गया है। तो चलिए इसका हेड का काम करवाते हैं और फाइनल करवा के फिर आपको इसका साउंड सुनाएंगे।